अज हर पासा आवाज आम आदमी पार्टी की बना करती है। अज हर पासा लोग अरविंद केजरीवाल का नाम लै सकते। ग्रां दा रिश्ता भी है ते तुसीं किसी ने भी सारे गलत चेता करके थोड़ा जरूर काम हो गया इस गल। अज ग्रां दा तकरीबन लोग शहरे की जंदे इक्कै वजह है कि शहर च तुसें बिजली शैल थ्होई जंदी, 24 घंटे बिजली थ्होई जंदी, पानी थ्होई जंदा, सड़कां शैल थ्होई जंदियां, कसरी बमार होता हस्पताल कोल होंदा, बच्चे पढ़ना होवे तो स्कूल बड्डे कोला बड्डा स्कूल कोल होंदा। इस आस्तै शहरे जन्ने नी, वरना जिन्ने भी लोग शहर जंदे न तां एक कमरे च रवा दे ते बाहर गैं देने दी जगह नहीं है। अपने ग्रां दिक्खो तो खुले घूमो फिरो नचो कूदो कोई मसला नहीं है। लेकिन असें इत्थै पानी नहीं, असें बिजली नहीं, जेह्दी वजह कन्नै हर आदमी ग्रां दा एह् कोशिश करदा शैह्रे जाचै और ग्रां दी जेह्ड़ी जिंदगी है ओह् सारें कोला बेहतर है। अगर असें बिजली 24 घंटे थ्होऐ, असें पानी शैल पीने आह्ला मिली जा, साढ़े बच्चें स्कूल शैल मिली जा, असें डॉक्टर अस्पताल इत्थै मिली जा ते असें अरविंद केजरीवाल जिंदाबाद, अरविंद केजरीवाल जिंदाबाद, आम आदमी पार्टी जिंदाबाद। जना सारी बारी आई तुहाडे आशीर्वाद दे कन्नै जम्मू कश्मीर दे विच इक नया इतिहास लिखो। उस इतिहास के विच तुहाडे लोकें दा आशीर्वाद, तुहाडा साथ, तुहाडा प्यार लिखोएगा। और सारा फर्ज है सरकार ने जेह्ड़े वादे कीते ने पार्टी असें पूरे करने। क्योंकि अरविंद केजरीवाल का जो झूठ नहीं बोलता, जो आता वो करता है। वही फौज आस्तोस असें भी उहे लड़ी अगे चलानी है। और आम आदमी पार्टी जम्मू कश्मीर के अंदर एक विकल्प बनने खड़ी हो चुकी है। इसे सिर्फ असें बदलने की जरूरत है। जम्मू कश्मीर के थोड़े आशीर्वाद करने आम आदमी पार्टी की सरकार प्रभु का आशीर्वाद चला करते हो कि 75 साल जी आम आदमी के पुछया नहीं कि लोग आपको आखा से आम आदमी पार्टी ज्वाइन करेंगे। क्योंकि दिल्ली के अंदर तो पंजाब के बच्चे लोग टोटली मन बनाई जाते हैं। आर्यन के लिए जोरदार तालियां। आम आदमी पार्टी आम आदमी पार्टी गणेंदा स्वागत करो। आज ये आम आदमी पार्टी का दामन आम आदमी पार्टी जिंदाबाद से जोरदार तालियां गणेंदा स्वागत करो जी। जोरदार तालियां करें स्वागत। आम आदमी पार्टी जिंदाबाद जिंदाबाद। जोरदार तालियां करें स्वागत करो मखनी देवी जी का। जय माता जय माता जय माता। जनी राम जी जिन्होंने आज आम आदमी पार्टी का फैसला ली, जोरदार तालियां निकली।